भरे ना कहते बात इतना दे दी है ना बदवे सा देखो सही गाड़ी चलेगा खास कर तो सब मेरी गाड़ी नाल दुश्मनी है मेरी गाड़ी की सही करना रिकॉर्ड रख रहा है मेरी गाड़ी गाड़ी को बंदा से इस तरह करे बोलेगा बम सदाऊं को नहीं सर्विस करनी सही करना मेरी गाड़ी बात बताएं सो भाई ये दुकान है इतना सर्विस थी है इतना गाड़ियाँ बढ़ती हैं हाँ ये जो उस्ताद है ना ये बहुत अच्छा है बैग के बनाने वाला अच्छा सर्विस भी करता है और बैग बनाता भी बहुत अच्छा कारीगर है वो जो खड़ा है ना वो भी अच्छा है मगर थोड़ा जो है ना मेरे साथ अनबन कर जाता है ये ओनर है दुकान का ये ओनर है सर्विस भी सही करते हैं माशाल्लाह और काम भी अच्छा करते हैं मैं हर बार इन्हीं के पास गाड़ी ले आता हूँ यहाँ से बनवाता हूँ सर्विस भी करवाता हूँ मगर बस हंसी मजाक में इनके साथ करता रहता हूँ बाकी अच्छे बंदे बहुत प्यारे अच्छा हाँ चलो मैं गाड़ी हमेशा इन्हीं से बनवाता हूँ इन्हीं से बनवाते हैं सर्विस भी इन्हीं से करवाता हूँ अच्छा सर्विस भी अच्छी करते हैं और गाड़ी भी अच्छी बनाते हैं पानी कौन सा मीठा है हाँ मीठा मीठा अच्छा मीठे पानी की सर्विस है ये कौन सी जगह है बताएंगे आप ये अजमेर नगरी अच्छा पंप के साथ है सामने दुकान है अच्छा दुकान का नाम है फ़हीम ऑटोज फ़हीम ऑटोज के नाम से हाँ ये गाड़ी रेडी हो गई है हाँ ये सर्विस के लिए आई थी रेडी हो गई अच्छा मेरी गाड़ी भी रेडी हो गई सर्विस के लिए आई बंदे एक्सपर्ट लग रहे हैं मुझे हाँ हाँ बंदे काबिल हैं कितने टाइम हो गया यहाँ पे ये दुकान को बहुत अरसा हो गया बहुत पुरानी दुकान है 15 साल इनके दिखा दे ये जो है कारीगर अच्छा ठीक है ये कारीगर हैं और ये छोटे कारीगर हैं फ़हीम ऑटोज कराची ये सब पेट्रोल पंप के साथ बताया ये अपने कराची 104 अपना कराची 104 अपना वो चुकनी चार मिनट अंदर सामान की सामान भी मौजूद है यार बैग के कपड़े अच्छा ये देखें ये फ़हीम ऑटोज़ की शॉप है यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है आपको सब कुछ मिलेगा यहाँ जो भी चीज़ें हैं आपकी ज़रूरियात जो मोटरसाइकिल की चीज़ें लगने की ऑयल हो गया ये बटन हो गया लाइट हो गया मीटर हो गया जो भी चीज़ें हैं और यहाँ भी जो मशीनें लगाई हुई जनरेटर लगाया हुआ है यहाँ बिजली की सहूलत अगर बिजली ना हो तो यहाँ पे जनरेटर चलाया जाता है उसके अलावा ये जो है फैंसी वगैरह गाड़ियों के हैं वो लाइटिंग वगैरह भी लगाई जाती है यहाँ पे और ये जो देखें ये जो लगाते हैं हम मोटरसाइकिल के जो व्हील पे लगाते हैं ये टायरों में फैंसी के लिए वो चीज़ें हैं और उसके बाद जो है ये बाइक सर्विस का इंतज़ाम भी ज़बरदस्त है यहाँ पे और जो हमारे ओनर हैं खालिद साहब ये यहाँ पे मौजूद हैं तो हम इनसे भी पूछेंगे कि इंशाल्लाह यहाँ पे सर्विस कराने यहाँ से कितना टाइम हो गया है गाड़ी सर्विस कराते हुए।
तो ये जो है फहीम ऑटो बड़े ज़बरदस्त है, यहाँ अजमेर नगरी चौरंगी पे है। तो ये सब पेट्रोल पंप के साथ अगर किसी ने भाई ने भी सर्विस करानी हो तो यहाँ पे आ सकता है। बहुत ही ज़बरदस्त है, सर्विस का इंतज़ाम है। छोटी बड़ी कोई भी गाड़ी हो, कार हो, तो उसके लिए सर्विस का इंतज़ाम ज़बरदस्त है यहाँ पे। ये हमारे ऑनर हैं काले साहब, अपना कराची 104 के, यहाँ पे बाइक सर्विस कराने आए थे, तो यहाँ पे मौजूद हैं अभी।